हेलो दोस्तों, आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं ऐसे टॉपिक के बारे में जो आपके हर वीडियो के रिकॉर्डिंग में काम आता है। यदि आप एक यूट्यूबर हैं या वीडियो एडिटर हैं तो आपको साउंड इफेक्ट और वीडियो को साउंड इफेक्ट लगाना आता है तो किस तरीके से लग जाता है। आपको जाना है गूगल प्ले स्टोर पर, यहाँ पर माई इंस्टेंट एक ऐसी वेबसाइट है, इनसे यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। यहाँ से आप अलग अलग तरह का ऑडियो है जो यहाँ से क्लिक कर सकते हैं और ले सकते हैं। जो आपको पसंद आए वो ऑडियो ले सकते हैं और आपकी वीडियो की इफेक्ट में लगा सकते हैं। चैनल पर नए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू, धन्यवाद आप सभी।